कि आपका भी बाइक इस तरह से आवाज़ करता है, तो आइए इसका सोल्यूशन बताते हैं। तो इसको हम ओपन करते हैं, कैटेमंकी से डालते हैं बाहर। जैसा कि देख रहे हैं, इसका हल्का हल्का दांत कट चुका है और चैन भी काफ़ी सूखा हुआ है। इसको हम तो डालेंगे इसमें तेल और 90% आवाज़ ऐसी हो जाएगा बंद। जैसा कि देख सकते हैं आपका आवाज़ में हो गया है बदलाव। और जो चैन लूज है उसको हम करेंगे टाइट। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और फेसबुक पे फॉलो करें।